से हाथ पकड़ो, पकड़ो अपना हाथ, शरीर ढीला छोड़ो बिल्कुल, सर उस साइड घुमाओ, नीचे वाला पैर सीधा करो, नीचे वाला बिल्कुल सीधा करो पैर, शरीर बिल्कुल ढीला करो। रिलैक्स। पैर बिल्कुल ढीले छोड़ दो, हाथ पकड़ो यहाँ से, नीचे वाला पैर सीधा करो, बिल्कुल सीधा अपनी तरफ से, बिल्कुल ढीला शरीर, रिलैक्स। थोड़ा सा बनाओ, बस होल्ड करो, वापस नीचे करो, शरीर ढीला रखो, गहरी सांस लो, छोड़ दो पूरी सांस बाहर, रिलैक्स। गर्दन ढीली रखो, रिलैक्स, रिलैक्स, गर्दन ढीली, रिलैक्स, गर्दन बिल्कुल ढीली, सर नीचे रखो, ऊपर हाथ उठाओ, रिलैक्स, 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 सर नीचे।